हेलो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं कुसुम। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको जिंजर बर्फी बनाना बताऊंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप सर्दियों के मौसम में बना के खा सकते हो। टेस्टी भी होता है। अगर आप इसे पहले से खाते रहेंगे तो आपको सर्दी, जुकाम और खांसी, गले का खराश यह सब नहीं होने वाला है। हो भी गया है तो ठीक हो जाएगा। यह बर्फी बहुत टेस्टी बनती है, बच्चे भी पसंद करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। बर्फी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम अदरक लिया है। अब इसका छिलका उतार लेंगे। इसके लिए हमें बहुत पतले वाले अदरक नहीं चाहिए। पतले वाले अदरक में ज़्यादातर रेशे होते हैं। इस टाइप में हमने अदरक लिया है, इसमें रेशे वगैरह ज़्यादा नहीं है। अदरक को हमने ऑलरेडी वॉश कर लिया था, उसके बाद इस तरह से छील लिया है। इसे छील के छोटे टुकड़ों में कर लेंगे और चटनी वाले जार में पीस लेंगे। साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि अदरक गर्म तासीर का होता है, इसे प्रेग्नेंट महिलाएं नहीं खाती हैं। आधे अदरक को हमने पीस लिया है। जो बचा हुआ है इसे भी पीस लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी या दूध डाल के पीस सकते हो। पानी डालने से या दूध डालने से अच्छे से ग्राइंड हो जाता है। इसमें 2 कप चीनी डालेंगे। आप किसी कप या कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हो। जैसे 1 कटोरी अदरक का पेस्ट है तो 2 कटोरी चीनी पड़ेगी। हमने गैस का फ्लेम ऑन करके फ्राई पैन को रख दिया है और इसमें घी डाल दिया है। घी सर्दियों में जम जाता है तो इसे मेल्ट कर लेंगे। अदरक का पेस्ट डाल के और इसे 2-3 मिनट तक कंटिन्यू चलाते हुए भून लेना है। अब इसमें 1 कप पेस्ट है तो हम 2 कप चीनी डालेंगे और इसको लगातार चलाते हुए मेल्ट करेंगे। अब ये थोड़ी देर में चीनी पानी छोड़ेगी, पिघलने लगेगी। यहाँ पर थोड़ा सा हमने लिया है छोटी इलायची का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा मिल्क पाउडर। इसमें सभी इंग्रेडिएंट्स को डाल के मिक्स कर देंगे। ये मेल्ट करके प्लेट को ग्रीस कर लेना है। आप चाहो तो प्लेट की जगह बर्फी वाले ट्रे में जमा सकते हो। कंटिन्यू चलाते हुए इसे सुखा लेना है। इसमें 1 चम्मच नींबू का जूस डालेंगे
नींबू का जूस अदरक के साथ खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसे हमने पकाते हुए और इस तरह कंटिन्यू चलाते हुए गाढ़ा कर लिया है। इसे आप देख सकते हो पैन छोड़ने लगा है। अब यह जमने की कंसिस्टेंसी में हो गया है। प्लेट को हमने ऑलरेडी घी से ग्रीस करके रखा है। अब इसे जमा देंगे। अब यह सेट होने लगा है। इसमें अभी से हम कट लगा देंगे, नहीं तो टाइट हो जाएगा तो इसमें कट नहीं लग पाएगा। ठंडा होने पर यह बर्फी टाइट हो जाती है। अब इसे एक प्लेट में रख लेंगे। इसे एक डिब्बे में भर के रख देंगे। एक पीस में से 2 टाइम खा सकते हो। जिंजर गरम तासीर का होता है। सर्दी जुकाम के लिए हमने एक काढ़ा भी बनाया है, उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो में। और अदरक तुलसी की काली चाय बना के उसमें थोड़ा सा नींबू डाल के पियेंगे तो उससे भी खांसी की प्रॉब्लम दूर होती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।